ਗੱਡੀ ਮਾਰੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪੱਥਰਾਂ ਤੇ ਵਲੌਗਿੰਗ ਕਰਨੀ ਬਿਲਕੁਲ ਸੌਖੀ ਨਹੀਂ ਮਿਹਨਤਾਂ ਲੱਗਦੀਆਂ ਨੇ सो गुड मॉर्निंग की हाल चाल ते आज शुरू कर दिया दा नवा ब्लॉग विद सुरेंद्र वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल ते हुण असीं तैयार हो चुके हैं तुसीं देख सकते हो तैयार पूरा हो चुके हैं थल्ले वे फॉर्मल बूटी पाया बूट मेरे पए आ गड्डी दे विच आ सप भी पूरा तैयार आ साडा शिंदा उस तो बाद च मनप्रीत जी तैयार पूरा सत्यम आओ देखो बाहर सीन चैक कर रहा व्यू चैक कर रहा है ते हुण बस असीं निकलन दी तैयारी दे विच आ बैग असीं सारे लै गए अपने थोड़ा जिहा समान रहिंदा वा मेरी पग रहिंदी आ ते बस हुण निकलदे आ अगे नूं मनाली ਦਾ ਵਲੌਗ ਸਟਾਰਟ ਓਫੀਸ਼ੀਅਲ ਟ੍ਰਿਪ ਇੱਥੋਂ ਸਟਾਰਟ ਸੋ ਮਿਲਦੇ ਅੱਗੇ ਆਹ ਮੇਰਾ ਅਪਰ ਸੀਗਾ ਇਹ ਹੁਣ ਗੱਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੱਖਣਾ ਚਲੋ ਚਲੀਏ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਰੋਟੀ ਖਾਣ ਰੁਕੇ ਸੀਗੇ ਗੱਡੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਗੰਦੀ ਹੋ ਗਈ ਸੀ ਮਿੱਟੀ ਬਹੁਤ ਸੀਗੀ ਰਸਤੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਗੋਬਿੰਦਗੜ੍ਹ ਪਾਰ ਕੀਤਾ ਕੰਸਟਰਕਸ਼ਨ ਚੱਲ ਰਹੀ ਸੀ ਫਤਿਹਗੜ੍ਹ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਅਤੇ ਕੰਸਟਰਕਸ਼ਨ ਦੇ ਚੱਲਣ ਕਰਕੇ ਗੱਡੀ ਮਿੱਟੋ ਮਿੱਟੀ ਹੋਈ ਹੋਈ ਸੀਗੀ ਅਤੇ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਧੌਣ ਨੂੰ ਦਿੱਤੀ ਸੀਗੀ ਉਹ ਪਿੱਛੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋਵੋਗੇ ਸੋ ਥੋੜ੍ਹੀ ਦੇਖਦੇ ਹੋਣੇ ਉਹ ਦੇਖੋ ਅਤੇ ਪਾਣੀ ਮਰਵਾ ਲਿਆ ਗੱਡੀ ਦੇ ਮੈਂ ਅਤੇ ਸੱਤਿਅਮ ਤੁਰਦੇ ਤੁਰਦੇ ਸੀਗਾ ਚਲੋ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਵਾਕ ਹੋ ਜੂਗੀ ਮਾਰਨਿੰਗ ਵਾਕ ਘਰੇ ਤਾਂ ਹੀ ਕਰਦੇ ਨਹੀਂ ਇਹੀ ਚਲੋ ਇੱਥੇ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਕਾਫੀ ਸੋਹਣਾ ਵਿਊ ਆ ਘੈਂਟ ਆ ਪਰੌਂਠਿਆਂ ਦਾ ਆਰਡਰ ਦੇ ਤਾ ਆਪਾਂ ਪਰੌਂਠੇ ਖਾਣੇ ਚਾਰ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਓਮਲੇਟ ਖਾਣ ਲੱਗਾ ਸੀ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਮੱਥਾ ਟੇਕਣਾ ਫਿਰ ਮੈਂ ਬਦਲਦਾ ਵਿਚਾਰ ਬਦਲਤਾ ਅਤੇ ਭੁੱਖ ਬਹੁਤ ਲੱਗੀ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਫਿਰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਕੰਜਸਟਡ ਜਿਹਾ ਹੋਣ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਗੱਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਾਈਕ 'ਤੇ ਤਾਂ ਨਿਆਰਾ ਬਾਈਕ 'ਤੇ ਨਿਆਰਾ ਆਉਂਦਾ ਇਹ ਆਹ ਦੇਖੋ ਹੁਣ ਗੋਰੇ ਹੋ ਜਾਵਾਂਗੇ ਆਹ ਗੋਰੇ ਹੋ ਗਏ ਨਿਆਰੇ ਪੂਰੇ ਆ ਹੁਣ ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕੀ ਬਣਦਾ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਵਾਕ ਕਰਕੇ ਕਾਫੀ ਦੂਰ ਆ ਗਿਆ ਉਹ ਦੇਖੋ ਉਹ ਪਿੱਛੇ ਦੇਖ ਵੀ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ ਹੁਣ ਉਹ ਟਰੱਕ ਖੜਾ ਜਿੱਥੇ ਉੱਥੋਂ ਆਇਆ ਸੀ ਅਤੇ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਢਾਬਾ ਸੀਗਾ ਇਹੀ ਆ ਚਲੋ ਥੋੜ੍ਹੀ ਰੋਟੀ ਖਾ ਲਈਏ ਇੱਕ ਇੱਕ ਪਰੌਂਠਾ ਖਾ ਕੇ ਫਿਰ ਲੰਗਰ ਖਾਵਾਂਗੇ ਦੁਪਹਿਰੇ ਸਿੱਧਾ ਜਾ ਕੇ ਮੰਡੀ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਚਲੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਗਿਆਨ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਇਕੱਲੇ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਰਹੀ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੀ ਹਾਂ ਜਾਂ ਕੀ ਯਾਰ ਕਿਵੇਂ ਲੈਂਡਸਕੇਪ ਕਿਵੇਂ ਕ੍ਰੀਏਟ ਹੋਇਆ ਹੋਊਗਾ ਕਿਵੇਂ ਬਣਿਆ ਹੋਊਗਾ ਹੈ ਨਾ ਪਹਾੜੀਆਂ ਕਿੱਦਾਂ ਬਣੀਆਂ ਅਤੇ ਇਹ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਰਕੇ ਦਿਖਾਉਣਗੇ ਕਿ ਪਹਾੜੀਆਂ ਕਿਵੇਂ ਬਣੀਆਂ ਆਹ ਦੇਖੋ ਥੱਲੇ ਤੁਸੀਂ ਜਿੱਦਾਂ ਆਹ ਮੇਰਾ ਪੈਰ ਇੱਕ ਮਹਾਦੀਪ ਹੋ ਗਿਆ ਆਹ ਦੂਜਾ ਹੋ ਗਿਆ ਠੀਕ ਹੈ ਟਕਰਾਏ ਦੋਨੋਂ ਆਪਸ ਚ ਆਹ ਦੇਖੋ ਆਹ ਹੋ ਗਈ ਨਾ ਮਿੱਟੀ ਉੱਪਰ ਦੇਖੋ ਆਹ ਹੋ ਗਈ ਨਾ ਮਿੱਟੀ ਹੋ ਗਈ ਆਹ ਬਣ ਗਏ ਪਹਾੜ ਪਹਾੜ ਬਣ ਗਏ ਆਹ ਬਣ ਗਏ ਪਹਾੜ ਇਦਾਂ ਹੋਏ ਪਹਾੜਾਂ ਦੀ ਕ੍ਰੀਏਸ਼ਨ ਹੁਣ ਇਹ ਦੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਲਓ ਇਹ ਰੱਬ ਦਾ ਬੰਦਾ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਇਹ ਪੈਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹਾੜ ਆ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਦਾ ਲਾ ਲਓ ਪੈਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਦੇ ਪਹਾੜ ਆ ਹੈਲੋ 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 ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ ਆਪਕਾ ਨਾਮ ਕਿਆ ਹੈ ਅਨੂ ਵਾਟ ਇਜ਼ ਯੋਰ ਨੇਮ ਅਨੂ ਇਸਕਾ ਨਾਮ ਆਪਕਾ ਨਾਮ ਅਬੀ ਜੀ ਜੀ ਲੈਨੇ ਆਇਆ ਹੈ ਨਾ ਕੀ ਲੈਨੇ ਆਇਆ ਹੈ ਪੈਨਸਲ ਕਹਾਂ ਸੇ ਸਕੂਲ ਜਾਣਾ ਹੈ ਅਭੀ ਅੱਛਾ ਜੀ ਕਹਾਂ ਸੇ ਮਿਲੇਗੀ ਪੈਨਸਲ ਗੱਡੀ ਮਾਰੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪੱਥਰਾਂ ਤੇ ਮਾਰੀ ਨਹੀਂ ਭਾਜੀ ਮਾਰੀ ਨਹੀਂ ਸੀਗੀ ਥੋੜੇ ਤੇਜ਼ ਸੀਗੇ ਤੇ ਉਹ ਪੱਥਰ ਨੁਕੀਲਾ ਜਿਹਾ ਸੀਗਾ ਉਹ ਵੱਜਿਆ ਉਹ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਉਹਨੇ ਉਹ ਪਾਤਾ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਪੈਚ ਜਿਹਾ ਪਾਤਾ ਉਹ ਫੂਕ ਨਿਕਲਣ ਲੱਗ ਗਿਆ ਪਾਟ ਗਿਆ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਨਾ ਖੈਰ ਹੁਣ ਖੋਲ ਰਹੇ ਆ ਬਦਲ ਰਹੇ ਆ ਭਾਈ ਸਾਡੇ ਸਰਦਾਰ ਜੀ ਲੱਗੇ ਨੇ ਟਾਇਰ ਦਾ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਖੋਲ ਲੈਂਦੇ ਸਾਫ ਸਾਫ ਕਰਨ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਨਾਲੇ ਸਾਡੀ ਕਿਸਮਤ ਇੰਨੀ ਸੋਹਣੀ ਹੈ ਕਿ ਪੈਂਚਰ ਵਾਲੇ ਦੀ ਕੁੜੀ ਦਾ ਵਿਆਹ ਵਾ ਪੈਂਚਰ ਵਾਲਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਸੋਹਣੀ ਵੀ ਇਹਨੂੰ ਕਿਸਮਤ ਮਾੜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਲਾ ਸੱਪ ਜ਼ੋਰ ਲਾ ਦੇ ਜਿੰਮ ਦਾ ਜ਼ੋਰ ਅੱਜ ਪੂਰਾ ਲੱਤ ਮਾਰ ਦੇਣਾ ਉੱਤੇ ਲੱਤ ਮਾਰ ਉੱਤੇ ਕੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਹੁਣ ਯਾਰ ਲੱਗੇ ਵੇ ਇੰਨੀ ਦੂਰ ਤੱਕ ਆਏ ਨੇ ਮਨਾਲੀ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚੇ ਹਲੇ ਤੱਕ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਹੋਊਗਾ ਆ ਟਾਇਰ ਥੱਲੇ ਲਮਕਾਣਾ ਪੈਣਾ ਉਹਦੇ ਲਾਣਾ ਪੈਣਾ ਉੱਤੇ ਰੰਗ ਕਲੀ ਦਾ ਜੋਟਾ ਥੱਲੇ ਨਹੀਂ ਲਮਕਾਣਾ ਉੱਪਰ ਹੀ ਛੁੱਟ ਦਾਂਗੇ ਜਾਂਦੇ ਆ ਸੈਟਿੰਗ ਤਾਂ ਕਰਾਣਾ ਟਾਇਰ ਲਵਾ ਕੇ ਆ ਦੁਬਾਰਾ ਪਵਾਉਣਾ ਉਹ ਜਦੋਂ ਅੱਗੋਂ ਸੈੱਟ ਕਰਾਣੇ ਆ ਅੱਗੇ ਆਪਣੇ ਸੁੰਦਰ ਨਗਰ ਰੋਡ ਤੇ ਬਥੇਰੇ ਮਿਲ ਜਾਣੇ ਉੱਥੇ ਸਾਰੇ ਪੈਂਚਰ ਵਾਲੇ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਹੋਊਗਾ ਰੋਡ ਪੈਂਚਰ ਦਾ ਸੁੰਦਰ ਨਗਰ ਤੱਕ ਤਾਂ ਇਦਾਂ ਦੇ ਰੋਡ ਹੋਣਾ ਮੈਸਾ ਯਾ ਨੱਟ ਲਿਆ ਆ ਦੇਖੋ ਜੀ ਇਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਮਿਹਨਤ ਵਲੌਗ ਬਣਾ ਲਈ ਇਹ ਵੀ ਕੁਝ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ ਨੱਟ ਲਾਓ ਜਲਦੀ ਬਾਕੀ ਗੱਲਾਂ ਬਾਅਦ ਕਰਾਂਗੇ ਜਿੰਨਾ ਮੈਂ ਖੋਰ ਮੇਰੇ ਸਾਈਡ ਤੇ ਹੋ ਜਾ ਕਸਣ ਦੋਣ ਮੇਰੇ ਹੱਥ ਗੰਦੇ ਆ ਪਾਸੇ ਨੂੰ ਆ ਦੋ ਦੋ ਨਹੀਂ ਹੈ ਫਟਾਫਟ ਲਾਣਾ ਇੱਕ ਹੋਰ ਹੈਗਾ ਉਧਰੋਂ ਸਭ ਉਧਰ ਉੱਥੇ ਜਾ ਛੱਡ ਦੇ ਕਿਤੇ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਆ ਦੇਖੀ ਸਾਲਾ ਬੇਲਾ ਕਿਦਾਂ ਛੁੰਗਣ ਲੱਗਿਆ ਫੜਾਈ ਮਨ ਨੂੰ ਦੇ ਓਏ ਹਵੇ ਤੇਰੇ ਕੋ ਆਸਮਾਨ ਵੀ ਐਸੇ ਦਿਖੇਗਾ ऐसा लगा भैया कैसा था बहुत अच्छा अच्छा था नहीं हल पी के वादा हल हो गया लोगों का मेहनती बंदे हैं सरदार जी
देखो सां प्राण निकले वे कपड़े जेड़ा कंदा ना व्लॉगिंग करनी सोखी आ आ देख लो व्लॉगिंग करनी बिल्कुल सोखी नहीं मेहनत लगदियां ने आ देखो लगा साडा सरदार जट कोई नहीं जट्टा करांगे औखा आ करांगे जरूर करांगे करांगे परला भी दस जानी बस बस बहुत आ बंदा ता देना टायर आ वा साडा इन्ने कीती साडी लेनी है जी आ देखो आ साडा मेन टायर सीगा ऑडी वाला ठीक है ध्यान नाल अरे आ वो मां ना ला दी चूड़ी ना खराब करती नहीं एदी थां ते आ आ गया भाई ये नट भी नहीं कि तो मिलने हैगे यार टेंपरेरी चार ही ने और पेंचो चल कोई नहीं होली होली चलेंगे कोई गल नहीं बस ओही ढिल्ला से जैक ला दे वे बस रुक दे ला दे ओके थोड़ा सा सीन हो गया टायर सीगा ओ थोड़ी तिखा जा पत्थर वज्जा के ओने टायर पाड़ता मतलब लग्या था टक थोड़ा जिहा ही आ पर हवा काफ़ी तेज निकलती पई आ लो प्रोफाइल टायर आ तुहानू मैं टायर दिखाना अलॉय व्हील करके ना लो प्रोफाइल टायर पाए हुए उहदे करके थोड़ा जिहा ओह ज़्यादा टक लग गया एक बार हुण ट्राई कर रहे हैं जेकर सही हुंदा आ देखदे हां आ लग्या इत्थे इत्थे तुहानू आवाज़ आ रही होनी आ हुण जुगाड़ करन लग्गे आ देखदे हां एक वारी करके चलो देखते हैं की होंगे अगे मंडी तो थोड़ा जहा पिछे असं हम सुंदर नगर के कोल ही हैं कह सकते आप इतने हूँ टायर जो फटिया सही करा लगे हाँ एक कट वाला मिलया असं दे लो घट्टो घट तुम ला लो सोलन तो लभद आ रहे हैं सोलन तो लगभग लभद आ रहे हैं पर सू मिल नहीं रहा है उत्तों अज का दिन थोड़ा जहा खराब लग रहा मैं मेरा माइक की अटैचमेंट भी गुम गई जी आईफोन लगनी सी वह भी गुम गई हूँ देखते हैं कि बनता है लॉय असी करा रहे हैं इतों की जे के स्टील व्हील आ मैं तुम्हें दिखा पिछे इतों की कढ़ा के टायर चो लॉय कढ़ा लेना तो फिर उन्होंने पैच लगेगा दो ढाई घंटे साढ़े इतने खराब होने तो फिर असी उस तो बाद चुनाव अगे मिलेंगे तो अज का दिन काफ़ी खराब आ बैड डे अज आ बई का मराठी यदा एक मराठी यार दोस्त मिल गया इतने सानू निकल जावांगे एक मैं तुहानू होर चीज़ दिखाना आ देखो अलग ही लगता पे रिम पिया हो दूजे वाला आ लॉयल पिया हो लो प्रोफाइल आ सिंपल ही जो स्टॉक आता हों तो वो अलग जहा लगी जाता जी एक साइड न इत खुल रहा हूँ साडा टायर जेके टायर इतने असी सुंदर नगर के कोल हाँ तो काफ़ी दिमाग लगता ये भी क्योंकि लाए तो स्क्रैच आए हैं जे असी मतलब दूसरे जो टायर वाले उन्होंने तो खिलाते तो शिंदा उत्थे खड़ा आ वह खुल गया टायर खुल गया बस इनू करा के हूँ पैच लवा के दो ढाई घंटे लगने आ ओ आ गया लॉय बाहर चलो मिलते हैं हम अगे तो भाई जी हम बैठे अं गड्डी दे विच ते साडा ऑर्केस्ट्रा शुरू हो गया आ दो घंटे लगने इत्थे दो घंटे लगने आ ते बाई ने टायर वो मतलब पैच जिहा लाण लई उहने गरम गुरम करन लाता है उहनू पैच लगूगा आ देखो हां जी की करना ओ बच्चे नु भी लाए वीडियो दे विच केड़े बच्चे ओ जेड़े खड़े आ दो मिनट मैं तुहानू बच्चे दिखाना बच्चे पहला भी तुहानू बच्चे दिखाया आप बच्चे वाला चैनल बना देना मैं तुम दसता आ देखो एक आ बच्चा बैठा साडा छोटा बच्चा आ देखो बच्चे तुहानू दिखाने हैलो आ देखो हैलो क्या नाम है आपका क्या ऋग्वेद आपका क्या नाम है रिजुल स्कूल जाते हो स्कूल जाते हो हेलो कर दो हेलो हेलो कर दो हेलो हेलो कर दो हेलो ये है ऋग्वेद आपका नाम रिजुल अच्छा क्या करते हो आप कौन सी क्लास में हो पांच ओ
पांचवी पांचवी थोड़ी ना है तू नहीं केजी है केजी में है फिर ये पांचवी में कह रहा है फाइव को बोलते हैं पांच हाँ फाइव को बोलते हैं फिर तू फिफ्थ में थोड़ी ना है तू केजी में है तू किस में है नर्सरी नर्सरी में है तू अच्छा और भाई का तो बाय बाय एक डेढ़ किलोमीटर तुर के आया सी मैं पर थक गया काफ़ी तो हूँ मैं वापसी जा रहा गड्डी को मिलते हैं तू हूँ अगे देखते हैं कि प्लैन बनता है जिदा भी प्लैन बनता है क्योंकि मंडी तक तो पहुँचने पहुँचना आ जो मर्जी हो जाए मंडी तक तो पहुँचागे जिदा मर्जी पहुँचीए पर देखते हैं कि प्लैन बनता कोशिश हैगी है कि अज ला दीए मनाली बट टायर के चक्कर ने थोड़ा जहा खराब करता है बार्गनिंग बार्गनिंग चल रही है इसलिए भाई है ये रेड हाउस होटल है और ये हमारे डूम ये दिखाते हैं आपको ये हमारे डूम है और ये हम और स्वप्निल शिंदे सत्यम मनप्रीत अब भाई है एनर्जी वापस काफी अच्छा रेट मिला हमको तो सो हमारी मतलब थोड़ी सी थी जान पहचान सो ये हम पड़े हैं चलो मिलते हैं आगे तुसी व्यू हजे तुहानू तां नहीं देख रहे होना उत्थे आ थोड़े थोड़े देख रहे हैं ना आ थोड़े थोड़े बर्फ वाले पहाड़ देख रहे ने सवेरे तुहानू क्लीयर दिखावांगे ते काफ़ी सोहनी प्रॉपर्टी आ काफ़ी सोहनी मेनटेन की आ बैटमैन का निशान भी बनया आ ते जोकर भी मैं तुहानू दिखाऊंगा नीचे आ गया आ एक साडा बंदा लेट गया इत्थे ही कहिंदा मैं बाहर सोना एड्डी ठंड दे विच ही जन्नत आ गया मैं अपने प्यार को देख नहीं रहा हजे प्यार साडा सानू तुहानू सवेरे डुल डुल पैना प्यार सानू पता नहीं वैसे इसे इतने उत्ते प्रॉपर्टी विच कोई रह रहा डॉगी आ देखो आ देखो आ देखो ओ मेरी बुबू ये देखो मेरी बुबू ये देखो कितना क्यूट है डॉग इसका नाम क्या है ये लियो है लियो लियो ये ऐशले भाई है यहाँ पर सो और मैं हिंदी दे विच क्यों हो गया हिंदी सारे बोलन लग गए क्यों हिंदी चो आए सोमो प्रमोशन भी कर रहे दे लो भाई पचास रुपए और कट चलो मिलते अगे समान साडा आ चुका है देख सकते हो खलारा असीं पूरा पा लिया एक ये भी उपर चढ़न लगा अपने जगह पर बैग आ गए सारे और बाकी सारे जने तो बहर हूँ आप इतने अपना ब्लॉग खत्म करते हैं तो हूँ अभी कल के ब्लॉग एक कैंट डैस्टीनेशन यहोजी डैस्टीनेशन कि किसी ने कभी भी नहीं दिखाई होगी तो वैसे देखी हुई है सारे ने हज़ार बारी तो चलो कोई गल नहीं जो मर्जी आ तो आप देखते हूँ की बनता अगे मिलते हैं अगले ब्लॉग के तद तक लिए बाय बाय आ वीडियो में सबसक्राइब सॉरी आ वीडियो नू लाइक करना सबसक्राइब तो तुसी करूंगे चैनल नू याद रखियो लाल कलर दी घंटी वाला बटन नीचे आ रहा होगा उन्हें तुसी प्रेस करना आ ते उस तो बाद जो लाइक का बटन दबना कितने होंगे लाइक का बटन होए कर दो बस दब दो लाइक वाला बटन नेरी लिया दो एक करी तो आप मिलते हैं हम अगले ब्लॉग के ठीक है मिलते हैं बाय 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 बाय